से पलट के बस देखी, मैं इधर देख रही हूँ तो बंदर है ही नहीं। मैं जब पहुंची हनुमान जी की शरण में थी, मैं दलदल में फंस चुकी थी, तो सिर्फ एक आवाज आती हनुमान जी की। हेलो एवरीवन, जय श्री राम। आपसे भक्तों से कैसे हो आप सब? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। जो राम लखन जानकी जय बोलो हनुमान की। सो फ्रेंड्स, जैसे कि हमारी हर वीडियो में कुछ ना कुछ ऐसे ही कमेंट आ जाते हैं कि हमने ऐसा करके देख लिया, कुछ नहीं होता है। हनुमान चालीसा पढ़ के देख लिया, कुछ नहीं होता है। राम नाम हमने लिख के देख लिया, कुछ नहीं होता है। तो देखो, ये टोना और टोटका नहीं है कि आप लोगों ने एक बार आजमाया और वो नहीं हुआ। ठीक है, ये भगवान की भक्ति है। यहाँ भगवान भाव के भूखे हैं और वो तो आपके संकट हरने वाले ही हैं, वो तो आपके संकट हरेंगे ही। बट आपका भाव कैसा है, आपकी भावना कैसी है? ऐसे ही कुछ लोग होते हैं ना, जिनकी वजह से उनका काम रुकता है, क्योंकि उनके मन में ऐसा होता है कि मैं इन भगवान से जुड़ जाऊं और ये मेरा काम हो जाए बस। ऐसा नहीं है। बहुत सारे भक्त ऐसा भी करते हैं कि भगवान से उस चीज़ को पाने की इच्छा रखते हैं कि बस हो गया, फिर उसके बाद उनको भूल गए। ऐसा नहीं। ये मन ऐसी बातें सोच के मन में आप भगवान से मत जुड़िएगा, नहीं तो आपका कल्याण कभी नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। समझ लीजिए कि फिर तो जो काम आपका बना हुआ है ना, वो भी बिगड़ जाएगा। आप ये मत कहिए कि मैंने किया नहीं। देखो, बूंद बूंद से घड़ा भरता है ना। बहुत ऐसा नहीं कि हमने अभी स्टार्ट किया, महीने पहले स्टार्ट किया, 10 दिन पहले स्टार्ट किया राम नाम लिखना, हनुमान चालीसा पढ़ना, तो ऐसे तुरंत नहीं हो जाता है कोई चीज़। भगवान की भक्ति में समय लगता है। कहते हैं ना, भगवान के घर देर है बट अंधेर नहीं है, ऐसा कहावत कही गई है ना, और ये बिल्कुल सत्य है, बिल्कुल सत्य है। आप मेरी बात को सुनिए, हमारी प्रॉब्लम देखिए। हम 3-3.5 साल लगातार हनुमान जी के मंदिर जाते रहे, बट बस मंदिर जाते, मंदिर से आते, वही खाना वगैरह, कपड़ा वगैरह कंप्लीट करते, आने के बाद फिर सुबह फिर निकल जाते। तो देखो, हमारा काम कब से होना चालू हो गया। जैसे हमने अपनी एक अगली वीडियो में भी बताया है कि जब से हमने राम नाम लिखना चालू कर दिया और हनुमान चालीसा ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चालू कर दिया, तब से हमारा कार्य इतनी स्पीड से हो गया कि पूछो नहीं। और मेरे हनुमान जी, हमने दिखाया है ना अपने प्रभु को, और ये मेरे हनुमान जी मैंने दिखाया ना, तब ये भी मेरे पास आए, तब ये भी मेरे साथ आए कि जब से हमने ये सब करना चालू कर दिया। तो देखो, बूंद बूंद से घड़ा भरता है। हमें धीरे धीरे मतलब भगवान की भक्ति में लगे रहना। आज नहीं कल हमारा कष्ट कट जाएगा जरूर, क्योंकि देखो, भगवान भाव के भूखे हैं, उन्हें बहुत कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि उन्हीं का दिया हुआ हमारे लोगों के पास है जो भी है। बार ये कमेंट आता है कि मतलब हमें कितनी बार पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, तो हम इतना बता दें, हनुमान चालीसा आप जितनी बार पढ़ोगे उसकी मतलब कोई वो ही नहीं है। और फिर रही राम नाम लिखने की बात, तो राम नाम आप जैसे आपके पास समय हो आप वैसे लिखिए। 1 पेज, 2 पेज, 4 पेज, जितना आपके पास समय हो आप उतना लिखिए, क्योंकि ये राम नाम है। जितना लिखेंगे आप, जितना ज़्यादा आप भक्ति करेंगे, उतना ज़्यादा अच्छा आपको फल मिलेगा, उतनी जल्दी आपका कार्य हो जाएगा। और हनुमान चालीसा आप जितना पढ़ेंगे समझ लीजिए प्रभु के नज़दीक होते चले जाएंगे आप। हनुमान जी से मिलाने का एक रास्ता है। अगर आप लोग हनुमान जी के दर्शन करना चाहते हो, उनसे मिलना चाहते हो, तो बस आपका बस एक ही रास्ता है, राम नाम और हनुमान चालीसा। मैं जब प्रॉब्लम में बहुत ज़्यादा मैं आई, तो मैं तो जस भाई की वीडियो देखती थी। आने के बाद ना मैं अपना फ़ोन चालू कर देती, मैं जस भाई के वीडियो देखना स्टार्ट कर देती, काम करती रहती और सुनती रहती। मैं सब्जी फ्राई कर रही थी, तो एक सिस्टर ने कहा कि वो अपना अनुभव शेयर कर रही थी। उन्होंने बताया कि हम एक शहर से दूसरे शहर शिफ्ट हो रहे थे, तो उन्होंने कहा कि हनुमान जी आप यहाँ तो आते थे बंदर के रूप में, हमें आपका दर्शन मिल जाता था, आप हमें वहाँ कैसे मिलोगे, वहाँ हमें कैसे दर्शन होगा। तो उन्होंने बताया कि वो जब दूसरे शहर शिफ्ट हो गई, तो वहाँ भी प्रभु हनुमान जी बंदर के रूप में घर आए थे। तो ये वीडियो हमने देख के कहा कि प्रभु हमारी भक्ति में कहाँ कमी रह गई। आप इनको दर्शन दे सकते हो, तो हमें क्यों नहीं दर्शन दे रहे हो? हमारी भक्ति में कहाँ कमी रह गई? मेरा काम है कि सिर्फ उठना और आपकी पूजा पाठ करना, मुझे इसके अलावा मुझे और कोई काम नहीं है। फिर मेरी भक्ति में कहाँ कमी रह गई है जो आप हमें दर्शन नहीं दे रहे हो? मैंने ऐसा हनुमान जी से कहा।
फिर हुआ क्या, जैसे कि हमने सब्जी वगैरह फ्राई किया, उसके बाद शाम हुई, पूजा वगैरह की। तो मैं बाहर सिटी में रहती थी, वहाँ से मैं स्टडी भी करती थी। तो उसके बाद जब मैं सुबह निकली, 6:30 बजे की मेरी बस हुआ करती थी। जब मैं निकली तो देखो मैं खड़ी हूँ, मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा, आसपास कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। और मैं 6 बजे वहाँ पहुँच जाती थी, क्योंकि कभी कभी बस पहले भी आ जाती थी। मैं गली से अपने निकली और सड़क पे मैं खड़ी हूँ, आसपास कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। और जैसे बस इधर दिखाई दी और इधर जस्ट मेरे सामने बड़े वाले लंगूर बंदर, और वो मुझे ऐसे देख रहे हैं, मुझे ऐसे देख रहे हैं। इधर इधर बस दिखाई दे रही, इधर बंदर दिखाई दे रहे हैं। जब मैं ऐसे देखी, मैं बोली कि जय श्री राम प्रभु, मतलब मेरी तो आंखें भर आई, क्योंकि मैंने कहा था कि मेरी भक्ति में कहाँ कमी रह गई जो आप मुझे दर्शन नहीं दे रहे हो। तो जस्ट उसके बाद वो ना सबसे बड़ी वो, तो कि मुझे इसके आगे कुछ नहीं समझ में आ रहा था। मैं ऐसे मतलब मेरी आंखों में आंसू भर गए। फिर मैं सोची कि देखिए बस तो नहीं निकल जाएगी। मैंने ऐसा पलट के देखा कि बस दूर दिख रही थी। तो मैंने सोचा कि देखूं बस कहाँ पहुंची है। जैसे मैं ऐसे पलट के बस देखी, मैं इधर देख रही हूँ तो बंदर है ही नहीं है। तो आपने देखा, तो वो उस टाइम मेरा मतलब ऐसी प्रॉब्लम चल रही थी ना, ऐसी प्रॉब्लम चल रही थी कि मैं रोती रहती। इतनी प्रॉब्लम, इतनी मुसीबत में थी कि मैं क्या बताऊं। मेरी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी। और मैं बता रही हूँ, मैं काम कर रही हूँ, मैं सीताराम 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 बोलती रहती थी। उसके बाद सीताराम तो बहुत ज़्यादा नहीं बोलती थी, मैं अपनी एक्सपीरियंस बता, मतलब जैसे कि मेरे मन में ऐसा आता कि मैं हनुमान चालीसा करने जा रही हूँ तो 2-4 बार मैं सीताराम सीताराम से बोल देती। फिर उसके बाद मैं खाना बना रही हूँ, बर्तन धुल रही हूँ, कपड़ा धुल रही हूँ, कुछ कर रही हूँ, हनुमान चालीसा पढ़ती रहती, हनुमान चालीसा पढ़ती। जैसे मैं गली में कुछ लेने आ रही हूँ, मैं फिर भी मैं धीरे धीरे पढ़ती रहती हनुमान चालीसा। आती, सामान लेती, उस टाइम मैं रुक जाती और माइंड में ये रहता कि मैंने यहाँ पे छोड़ा। सामान लेके मैं जस्ट रिटर्न आने लगती, फिर से हनुमान चालीसा पढ़ने लगती। मैं बैग उठाती अपने रूम से बस पकड़ने के लिए, मैं हनुमान चालीसा पढ़ते आती। जब मैं खड़ी रहती, बस नहीं आई रहती, मैं हनुमान चालीसा पढ़ती रहती थी। उसके बाद बस मैं बैठ रही हूँ, मैं हनुमान चालीसा पढ़ती पढ़ती चल जाती। कभी कभी ऐसा होता है, मैं आज बता रही हूँ आप लोगों को, कि अगर साइड में कोई सीट पे बैठा है तो अगर मैं हनुमान चालीसा पढ़ती रहती ना, आप मन में भी पढ़ोगे तो देखो कभी कभी होता है ना, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको सही नहीं लगता, वो कंफर्ट नहीं होते कि आप हनुमान चालीसा पढ़ रहे हो, तो वो उनको थोड़ा बहुत, तो मैं धीरे धीरे मन में पढ़ने लगती। उसके बाद कब खो जाती, कब मैं तेज हो जाती, कुछ नहीं पता। तो बगल वाले कभी कभी ऐसा देखते ना कि जैसे कि बहुत मतलब अजीब तरीके से देखते कि ये क्या बोल रही, मतलब ऐसा। और कुछ लोग जो तो भक्ति में होते हैं वो समझ जाते हैं। तो ये मेरा वो था। और जैसे कि कभी कभी होता है ना कि गाड़ियों में, जिस गाड़ी से आप सफ़र कर रहे हो उसमें गाने बज रहे हैं, जिस गाड़ी में गाना बज जाता है मेरा दिमाग ख़राब हो जाता है, क्योंकि मैं एनी टाइम, मैं हमेशा हनुमान चालीसा पढ़ती रहती, रात दिन। मेरे लिए कोई, पता है मैं हनुमान चालीसा पढ़ते पढ़ते सोती, मैं जैसे जगती तो मन मुंह में वो मतलब ऐसे कुछ मैं बोलती रहती जैसे हनुमान चालीसा। तो मैं इस तरीके से मैंने अपने आप को, जैसे कहते हैं ना, मैंने झोंक दिया था, क्योंकि मेरे पास कोई रास्ता नहीं था, सारे रास्ते बंद हो गए थे। तो मैं आज यहाँ हूँ। मैं आपको अपनी एक प्रॉब्लम बताती हूँ। जब मैं सही थी, मैं जॉब करती थी, मेरे हस्बैंड जॉब करते थे, फिर लोगों ने वही साजिश किया, ये जो होती है तंत्र विद्या, प्रीत बाधा, उसी का सहारा लेके, और ये लोग मतलब ऐसा कुछ कर दिए कि मैं धीरे धीरे करके, मैं भी बीमार, हस्बैंड भी बीमार। फिर देखो जब हम बीमार रहने लगे, और उसके बाद मैं जॉब के साथ साथ ना मैं पढ़ाई करती थी, तो मुझे कुछ दिन तो ऐसा लगा कि मतलब मैं जॉब भी कर रही हूँ, मैं स्टडी भी कर रही हूँ, घर का काम भी कर रही हूँ, मैं इस वजह से मेरी हेल्थ में प्रॉब्लम आ रही है, मैं ठीक हो जाऊँगी। दवा लेती गई, बट बीमारी बढ़ती गई। फिर वही होता है ना कि साल 2 साल, फिर दोनों लोग बीमार, सारे पैसे ख़त्म हो गए, कुछ भी नहीं रह गया मेरे पास, कुछ भी नहीं रह गया था। यहाँ तक ना मेरे गहने भी बिक गए। बट मुझे इन सब से कोई वो नहीं है, पहले भी मैं इन सब से कोई मतलब नहीं रखती। मैं ज्वेलरी वगैरह, जैसे कुछ लोग होते हैं ना, मैं इन लोग का मतलब पहले से मेरा कोई वो नहीं है, मैं कुछ सा नहीं समझती। सोना चांदी मतलब ये क्या है मेरे लिए ना, ये सब कोई मायने नहीं रखते। बट मैं बता रही हूँ कि वो भी बिक गए। लास्ट में हम लोग इतने कर्ज में आ गए कि
ना मांग लें और रास्ता कहीं से नहीं निकल रहा है। बीमार होती ही जा रही हूँ, कर्जे आते होते ही जा रहे हैं। शरण में जब से मैंने हनुमान जी के मंदिर जाने लगी, तब मैं समझ लो मुसीबत से दब चुकी थी, मैं दलदल में फंस चुकी थी। फिर टाइम लगता है ना, देखो आपने जस्ट हनुमान जी की भक्ति चालू किया, किसी भी आप भगवान की भक्ति तुरंत से चालू करते हो, तुरंत उसका लाभ नहीं दिखाई देता है, क्योंकि वो भगवान है, वो भी देखते हैं। उसके बाद फिर धीरे धीरे करके मैं वहाँ कंटिन्यू जाना स्टार्ट कर दी। फिर वहाँ भी तो भाड़े लगते थे ना डेली आने जाने के लिए। वैसे तो वहाँ मंदिर पे कुछ नहीं लगता, बट भाड़े लगते हैं वहाँ पे जाने के लिए। फिर मैंने ये स्टडी नहीं छोड़ी, मैंने पढ़ाई नहीं छोड़ी, मैं पढ़ाई करती रही और वहाँ जाती रही। बट दिमाग नहीं काम करता, जैसे कभी कभी होता ना कि दिमाग फ्रेश रहता थोड़ा बड़ा, तो मैं ज़रूर देख लेती, बट मैंने पढ़ाई नहीं छोड़ी। फिर हनुमान जी ने धीरे धीरे उठाना चालू किया। बट जहाँ आप बहुत सारी मुसीबत में फंसे हो, तो फिर धीरे धीरे वो समझ नहीं आता कि हाँ प्रभु हमारा साथ दे रहे हैं। हम भी जिस सिचुएशन में आप लोग हो कि लगता है कि नहीं हमारी दादा नहीं सुन रहे, हनुमान जी नहीं सुन रहे, उस टाइम मुझे भी लगता है, मैं कहती भी कि प्रभु मैं मेरे समझ में नहीं आ रहा क्या होगा, कुछ समझ में नहीं, कुछ मुझे रास्ता तो दिखाओ, कुछ बताओ तो सही। मगर हाँ एक चीज़ है, जैसे कि 6 महीने क्रॉस हुए मुझे मंदिर जाते हुए, तो जैसे मैं सवाल करती ना कि प्रभु ऐसी सी बात है, हमने क्या बिगाड़ा था किसी का जो अगले ने मेरे साथ इतना गलत किया। हाँ मैं तो अपनी लाइफ में आगे बढ़ रही थी, तो सिर्फ एक आवाज़ आती हनुमान जी की, धैर्य रखो सब सही हो जाएगा। कभी कभी मैं मतलब यही बात 2 ढाई साल, आप बताओ, मतलब मैं भटकती तो भटक जाती ना। मैं जब भी सिरदा लगाती हनुमान जी के सामने, मैं अगर रोती, मैं कुछ कहती, तो यही एक आवाज़ कि धैर्य रखो सब सही हो जाएगा। फिर मैं कभी कभी ना ऐसे बोलती कि प्रभु आप यही बार बार कहते हो, यही बार बार, इसके आगे भी तो मुझे कुछ बताओ। बट मैं इंसान हूँ, मैंने इतना अच्छा कर्म नहीं कर दिया, इतनी तप नहीं कर ली है कि हनुमान जी सामने से आके खड़े होकर हमसे बात करने लगेंगे। सिर्फ इतना भी बता दे, हमारे लिए बड़ी सौभाग्य की बात है कि मन में मेरे मतलब वो चीज़ आपको एहसास हो जाएगा कि प्रभु ने यही कहा है। सो फ्रेंड्स, तो हुआ ना, देखो प्रभु ये कहते थे और धीरे धीरे करके मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। सो फ्रेंड्स, बस हमारी वीडियो आज बस इतनी सी ही। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में। जो लोग मेरे चैनल पे नए हो, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना और फैमिली दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं आप लोगों से एक नई वीडियो के साथ, नई जानकारी से, नए अनुभव के साथ। तब तक के लिए आप सभी भक्तों से जय श्री राम।